बोनट खुल गया। शेरा देख सकते हो आप, बोनट खुल गया। साफ भी थोड़ा हो गया है, थोड़ा बाकी है। वैसे आ रहा है, पानी भर के आ रहा है। ये देखो गाइस, पानी देखो बहुत साफ क्लियर साफ है, देख लो। चलो ट्रैक्टर धोना आधा धोया और आधा आप धोएंगे। चलो आधा धो चुका है, अब आधा ही धोना है गाइस। बोनट खोल के अच्छी रीते से साफ। और गाइस इसकी बैटरी उतर चुकी है, अब चालू नहीं हो रहा है। इसको अंदर से भी साफ कर देते हैं। तो अंदर देख सकते हो, अंदर से दिखा दे, अंदर से हड्डिया में पानी डाल रहा हूँ। इधर नया जैसा ही हो गया, देखो गाइस। इधर आता है इसका पानी, इधर देखो ये सफेद वाली टंकी में, और इधर एक दूसरा भी आता है। ये दूसरा इसमें आता है, उधर दूसरी भी आती है काली टंकी। जल्दी से धोते हैं, उसके बाद ब्लॉक को एंड करना पड़ेगा। चलो धोते हैं गाइस। ठंडी में कौन कौन नहीं नहाता है? ठंडी में कौन कौन नहीं नहाता है? कमेंट कर देना। गाइस इस ट्रैक्टर का नाम क्या, देखो 5105 ट्रैक्टर है। देख लो गाइस, इधर देखो, इधर देखो 5105 ट्रैक्टर ही है, जॉन डियर है। गाइस पानी डाल दो। स्पीड कितनी है? थोड़ा सा इसकी स्पीड कितनी है अब देख लेते हैं। स्पीड देख लेते हैं हम। स्पीड इसकी 30 आती है। 30 आती है। 30 है, आप देख सकते हैं। एवरेज 25 की देता है ये देख लो, एवरेज 25 की देता है। तो देखो गाइस, सब धोते हैं। चलो ये देखो पानी इधर डाल दे, इधर उधर हमने डाल दिया। गाइस ये क्या आ गया? गाइस कुछ बेचने के लिए, और बेचने के लिए आ गया। और दे चलो धो रहा हूँ, जल्दी से जाना वरना गीले हो जाओगे। गाइस आप देख सकते हो। गाइस सौरभ जोशी को कौन कौन जानता है कमेंट करना। और साहिल जोशी ने गाइस नई गाड़ी ली, आप लोग वो ब्लॉग भी देख लेना। साहिल जोशी ने नई ली है एक गाड़ी, मैंने आज ही देखा ब्लॉग। आप लोग ब्लॉग नहीं हो? हाँ आज का ही देखा है। आज इतनी देर सॉरी गाइस, ये क्या गिरा? चलो देखते हैं गाइस। कितना गंदा है कैसे, क्या है पता ही नहीं चल रहा है। तो गाइस इस तरफ देखो गाइस, अब ट्रैक्टर हमने धो लिया, थोड़ा सा पानी बचा है वो डालना पड़ेगा। और अभी हमें ट्रैक्टर को स्टार्ट भी अगर करना हो ना तो भी धक्के मार के पहले तो ट्रॉली को छोड़ना पड़ेगा। छोड़ना पड़ेगा नहीं, निकलना पड़ेगा। छोड़ना इसकी पिन आती है, देखो गाइस पिन में भी मैं तुमको दिखाता हूँ। गाइस ये देखो, हमने मजदूरी कर ली है, चलो चलते घर पे। तू भी चल रहे? बस गाइस अभी बाल्टी धो लेते हैं, बात नहीं अंदर डाल सकते हैं। बस अभी कितना धोएगा रे? धोना नहीं है मुझे, पैर बैर को साफ करूंगा ना मैं। रोड तो चप्पल करनी का घूमता है यार। और आज चलो अब धोते हैं पैर हमारे ठंडी ठंडी में। ठंडी में पैर धो रहे, कांप रहे हैं मेरे पैर। चलो धो लिया गाइस, अब दे ब्लॉक में चलो। तो गाइस अभी ट्रैक्टर को धो लिया, देखो गाइस हो रहा हमारा ट्रैक्टर। तो अभी ब्लॉग को करते हैं एंड। आई होप आज का ब्लॉग आप सभी को पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।